रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो एडवाइजरी जारी किया है कि जितने भी कफ सिरप्स हैं उसको विदाउट प्रिस्क्रिप्शन शोल आउट नहीं करना है। दैट मीन्स कोई भी फार्मेसी स्टोर किसी भी प्रकार का जो कफ सिरप है उसे विदाउट प्रिस्क्रिप्शन सेल आउट नहीं कर सकता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जो लोग कफ सिरप को एज अ ड्रग्स दैट मीन नशे की तरह यूज करते थे, और ये काफी हेल्पफुल होगा सोसाइटी के लिए, क्योंकि आजकल के यूथ इस टाइप के सिरप्स को पी के अपनी जिंदगी बर्बाद कर रहे हैं। For more informative videos, like, share and channel को सब्सक्राइब करें।